तो गाइस आज की इस वीडियो में हमारे पास ये मैजिक पेन और मैजिक पेन की हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हम वीडियो को शुरू करते हैं। और तुम लोग वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ठोको, नए हो तो सब्सक्राइब ठोको, वरना मैं ठोक दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार का हमें देखने के लिए मिलता है। ये मैजिक पेन एक बुक आती है जो कि आप देख सकते हो कुछ इसमें ड्राइंग है। आपको क्या करना होता है, इसके ऊपर हमें एक पेन भी देखने के लिए मिलता है। इस पेन के अंदर आपको डालना है सिर्फ पानी, और पानी डालने के बाद में जो इसमें बुक में पेंटिंग दी गई है इसके आपको कलर भरने हैं। आप जैसे आप भरोगे तो आप देख सकते हो कि अपने आप है वो ड्राइंग होनी शुरू हो जाएगी। तो आपको सिर्फ ये करना है कि पेन यहाँ पे घुमाना है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो आज के लिए बस इतना ही।